ਪੰਜੀ ਅਮਰਸਰ ਔਰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਨੇ ਮਨੋਜ ਵਾਜਪਾਈ ਜੀ ਉਹ ਪੁੱਛਦੇ ਆ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਮੂਵੀ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਸਰ ਜੀ ਬਹੁਤ ਹੀ ਕਮਾਲ ਕੀ ਫਿਲਮ ਹੈ ਔਰ ਕਹਾਣੀ ਲਿਖੀ ਗਈ ਹੈ ਆਰਮੀ ਵਾਲੋਂ ਕੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਾਰਡਰ ਪੇ ਨਹੀਂ ਦੇਸ਼ ਕੇ ਅੰਦਰ ਮੇਂ ਦੁਸ਼ਮਨੋਂ ਸੇ ਕੈਸੇ ਲੜਤੇ ਹੈ ਦੇਸ਼ ਕੇ ਅੰਦਰ ਮੇਂ ਉਨਕਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਾ ਕਾਮ ਹੋਤਾ ਹੈ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੇ ਆਪਣੀ ਪੂਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕੋ ਦਾਂਵ ਪੇ ਲਗਾ ਕਰਕੇ ਉਸ ਦੇਸ਼ ਕੇ ਦੁਸ਼ਮਨ ਸੇ ਮੁਕਾਬਲਾ ਕਰਨੇ ਕੇ ਲੀਏ ਵੋ ਹਮੇਸ਼ਾ ਤਿਆਰ ਰਹਤੇ ਹੈ ਕਰਨਲ ਅਭੈ ਸਿੰਘ ਕਾ ਰੋਲ ਕਰ ਰਹਾ ਹੂੰ ਮੇਰੇ ਜੂਨੀਅਰ ਜੋ ਹੈ ਵੋ ਸਿਧਾਰਥ ਮਲਹੋਤਰਾ ਮੈਂ ਮੇਜਰ ਜੈ ਬਖਸ਼ੀ ਕਾ ਰੋਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਇਨ ਦੋਨੋਂ ਕੇ ਬੀਚ ਕੀ ਤਕਰਾਰ ਕੀ ਕਹਾਣੀ ਹੈ ਇਨ ਦੋਨੋਂ ਕੇ ਬੀਚ ਕੀ ਲੜਾਈ ਕੀ ਔਰ ਟਕਰਾਓ ਕੀ ਕਹਾਣੀ ਹੈ ਜੋ ਕਿ ਕਈ ਸਾਰੇ ਦੇਸ਼ ਤੋਂ ਹੋ ਕੇ ਗੁਜ਼ਰਤੀ ਹੈ ਚਾਹੇ ਉਹ ਇਜਿਪਟ ਹੋ ਚਾਹੇ ਉਹ ਦਿੱਲੀ ਹੋ ਚਾਹੇ ਬੋਂਬੇ ਹੋ ਜਾਂ ਫਿਰ ਲੰਡਨ ਹੋ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਇਹ ਫਿਲਮ ਜਾਤੀ ਹੈ ਇਹ ਆਈਆਰ ਹੈ ਜੋ ਚਿਹਰਾ ਬਦਲਤੇ ਹੈ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਕੋ ਧੋਖਾ ਦੇਣੇ ਕੇ ਲੀਏ ਚਕਮਾ ਦੇਣੇ ਕੇ ਲੀਏ ਕਿਸੀ ਦੂਸਰੇ ਦੇਸ਼ ਮੇਂ ਘੁਸਨੇ ਕੇ ਲੀਏ ਕਿਸੀ ਦੂਸਰੇ ਦੇਸ਼ ਸੇ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਲੈ ਕੇ ਆਨੇ ਕੇ ਲੀਏ ਕਿਸੀ ਦੂਸਰੇ ਦੇਸ਼ ਕੇ ਜਾਸੂਸ ਕੇ ਸਾਥ ਹਿਸਾਬ ਬਰਾਬਰ ਕਰਨੇ ਕੇ ਲੀਏ ਵੋ ਆਈਆਰੀ ਕਰਤੇ ਹੈ ਚਲੇ ਅਭੀ ਆਪ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਮੇਂ ਆਏ ਕੈਸਾ ਰਹਾ ਮਾਹੌਲ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਕਾ ਬਾਰਡਰ ਵੀ ਜਾਤੇ ਆਏ ਕਮਾਲ ਮੈਂ ਸ਼ਬਦੋਂ ਮੇਂ ਬਿਆਨ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਤਾ ਕਿ ਬੀਟਿੰਗ ਦ ਰਿਟਰੀਟ ਜੋ ਵਾਘਾ ਬਾਰਡਰ ਪੇ ਹੋਤਾ ਹੈ 26 ਜਨਵਰੀ ਕੇ ਦਿਨ ਉਸਕਾ ਜੋ ਅਨੁਭਵ ਹੁਆ ਹੈ ਵੋ ਕਮਾਲ ਕਾ ਮੈਨੇ ਇਸਕੇ ਪਹਿਲੇ ਕਭੀ ਮੈਂ ਇਸਕਾ ਹਿੱਸਾ ਨਹੀਂ ਥਾ ਵਹਾਂ ਜੋ ਦੇਖਾ ਵਹਾਂ ਜੋ ਸੁਨਾ ਵਹਾਂ ਜੋ ਅਨੁਭਵ ਕੀਆ ਵੋ ਆਪਣੇ ਆਪ ਮੇਂ ਇੱਕ ਕਮਾਲ ਕਾ ਅਨੁਭਵ ਰਹਾ ਹੈ ਔਰ BSF ਕੇ ਜਵਾਨੋਂ ਨੇ BSF ਕੇ ਆਫਿਸਰਸ ਨੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੇ ਹਮਾਰੀ ਆਵਾ ਭਗਤ ਕੀ ਮੁਝੇ ਲਗਤਾ ਹੈ BSF ਸੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅੱਛੀ ਮਹਿਮਾਨ ਨਵਾਜ਼ੀ ਕੋਈ ਕਰਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਔਰ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਕਾ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਲੈਣੇ ਗਏ ਵਹਾਂ ਪਰ ਕੁਛ ਸਮੇਂ ਬਿਤਾਇਆ ਇਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਮੇਂ ਬੜਾ ਦਿਵਯ ਔਰ ਅਨੁਭਵ ਹੈ ਦਿਵਯ ਅਹਿਸਾਸ ਹੈ ਜੀ अभी मेन लीड हीरोइन से बात करते हैं रुतुल परी जी हाँ जी अपने रोल के बारे में बताइए जी क्या है जी मेरा कैरेक्टर का नाम है सोनिया गुप्ता ये मूवी में और वो एक सॉफ्टवेयर एक्सपर्ट है सॉफ्टवेयर इंजीनियर है और काफ़ी हेड स्ट्रॉन्ग वर्किंग प्रोफेशनल है एंड मूवी का जो प्लॉट है इंटीग्रल प्लॉट उसमें भी उसका ट्रैवल है अब वो किस तरीके से वो आपको मूवी देखने में पता चलेगा बट काफ़ी एक इंटरेस्टिंग स्केच है एंड मुझे काफ़ी मज़ा आया सोनिया गुप्ता का कैरेक्टर पंजाबी में थोड़ा सा मैसेज दीजिए की गल करा पंजाबी दसो क्वेश्चन पूछो ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਰਿਹਾ ਬਹੁਤ ਮਜ਼ਾ ਆਇਆ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਗਈ ਸੀ ਬਾਰਡਰ ਅਤੇ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਤਾਂ ਜਾਈਦਾ ਹੈ ਬਿਕੋਜ਼ ਬਚਪਨ ਤੋਂ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਬਟ ਟੀਮ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾ ਕੇ ਐਂਡ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੀ ਬਲੈਸਿੰਗਸ ਲੈ ਕੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਚੰਗਾ ਲੱਗਿਆ ਅਤੇ ਹੋਪ ਕਰਨੇ ਆ ਸਾਡੀ ਮੂਵੀ ਨੂੰ ਵੀ ਆ ਬਲੈਸਿੰਗਸ ਹਿੱਟ ਕਰਨਗੇ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿ ਦਿਓ ਜੀ ਫਿਲਮ ਦੇਖਣ ਵਾਸਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ 9th ਫੈਬਰੀ ਆਯਾਰੀ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਅਤੇ ਪਲੀਜ਼ ਪਲੀਜ਼ ਥੀਏਟਰਸ ਜਾ ਕੇ ਮੂਵੀ ਵੇਖੋ ਅਤੇ ਸਕਸੈਸ ਕਰੋ ਹਾਂਜੀ ਪੂਜਾ ਚੁਪੜਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਰੋਲ ਦੇ ਬਾਰੇ ਬਤਾ ਦਿਓ ਕਿਆ ਰੋਲ ਮੈਂ ਕੈਪਟਨ ਮਾਇਆ ਸੇਮਵਾਲ ਪਲੇ ਕਰ ਰਹੀ ਹੂੰ ਜੋ ਇੱਕ ਆਰਮੀ ਕੈਪਟਨ ਹੈ ਜਿਹਨੇ ਇੱਕ ਮਿਸ਼ਨ ਦਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਜੋ ਮੈਂਟੋਰ ਔਰ ਪ੍ਰੋਡਜੀ ਕੇ ਬੀਚ ਮੇਂ ਜੋ ਟ੍ਰਿਕਰੀ ਹੋਤੀ ਹੈ ਵੋ ਉਨਕੋ ਫੋਲੋ ਕਰਤੀ ਹੈ ਐਂਡ ਬਾਕੀ ਕੇ ਲੀਏ ਆਪਕੋ ਫਿਲਮ ਦੇਖਣੀ ਪੜੇਗੀ ਸਟੋਰੀ ਬਹੁਤ ਬੜੀਆ ਹੈ ਮੁਝੇ ਬਹੁਤ ਮਜ਼ਾ ਆਇਆ ਇਹ ਕੈਰੇਕਟਰ ਪਲੇ ਕਰਕੇ ਐਂਡ ਆਪ ਲੋਕ ਸਭੀ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਖੀਏਗਾ ਯਾਰੀ 9th ਫੈਬ ਕੋ ਜੀ ਮੂਵੀ ਦੇ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਹੈ ਨੀਰਜ ਪਾਂਡੇ ਜੀ ਆਪ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਬਹੁਤ ਹੀ ਅੱਛੀ ਫਿਲਮੇ ਬਣਾਤੇ ਹੈ ਥੈਂਕ ਯੂ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਬਹੁਤ ਰਿਐਲਿਟੀ ਆਧਾਰ ਪੇ ਹੈ ਕੈਸਾ ਅਨੁਭਵ ਰਹਾ ਹੈ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਰਹਾ ਹਮ ਲੋਕ ਤਕਰੀਬਨ ਮੈਂ ਜੈਸਾ ਕਿ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਕਹਿਤਾ ਆ ਰਹਾ ਹੂੰ ਕਿ ਕਹਾਣੀ ਕਾ ਜੋ ਜੜ ਹੈ ਵੋ जब हम लोग बेबी शूट कर रहे थे फिल्म तब से इस फिल्म की कहानी जो है वो धीरे धीरे फॉर्म होना शुरू की और आज तकरीबन 3 साल का जर्नी है हम लोग इस फिल्म के साथ तैयार हैं आप जी और जैसे मनोज वाजपेयी जी बहुत ही सजीती याद करना चाह रहे हैं हमेशा उनके अनुभव कैसा रहा बहुत अच्छा रहा मनोज जी के साथ ये मेरी दूसरी फिल्म है फुल लेंथ पहले वो स्पेशल 26 में थे इस फिल्म में वो एक कर्नल का रोल प्ले कर रहे हैं और सिड जो है वो एक मेजर का रोल प्ले कर रहे हैं दोनों का अपना एक नज़रिया है सिड एक यंग ऑफिसर हैं आज के यूथ को रिप्रेजेंट करते हैं उनके माइंडसेट को रिप्रेजेंट करते हैं सवाल करना चाहते हैं और सवाल करते भी हैं सवाल करना भी चाहिए तो उन सवालों से जो जो तकलीफ़ें शुरू होती हैं उसको लेकर ये फिल्म है जी अभी हम जिनसे मिल रहे हैं वो स्टूडेंट ऑफ द ईयर रहे हैं फिर विलन भी बने हैं फिर जेंटलमैन भी और आप आईआरी लेके आए अब आईआरी सीख रहे हैं आईआरी सिद्धार्थ जी मूवी के बारे में बताइए पहले तो हाँ जी बिल्कुल सत श्री अकाल आईआरी पिक्चर हमारी रिलीज़ हो रही है 9th फरवरी को इसमें मैं पहली बार एक आर्मी ऑफिसर बना हूँ मिलिट्री इंटेलिजेंस का ऑफिसर और मुझे जैसे बचपन से सारी स्पाई फिल्म्स या जासूस के ऊपर जो कहानी देखने का बहुत शौक था तो मेरे अंदाज से कि ये पहली हमारी रियल स्पाई थ्रिलर है जहाँ पे आप मिलिट्री इंटेलिजेंस के दो ऑफिसर्स चाहे वो मैं हूँ या मनोज वाजपेयी जी हों जो मेरे सीनियर हैं
उनकी टकरार जब हो तो क्या होता है ऐसे ऐसी पिक्चर में, जो थ्रिल आता है, जो एक्शन आता है वो है अय्यारी फिल्म में। मनोज बाजपेयी, अनुपम खेर, नसीर साहब, कैसा अनुभव रहा? बहुत ही अच्छा, सारे मंजू एक्टर हैं, बहुत ही एक्सपीरियंस एक्टर है, जिस तरह आप देखते थे उतना सारा एक्सपीरियंस। तो जब इनके साथ काम करने का मौका मिलता है तो कोई यंग एक्टर कुछ ना कुछ सीखता ही है, और आपको पता है कि पिक्चर के बाकी सारे कैरेक्टर इतनी अच्छी तरह दर्शाए जाएंगे कि आप अपना काम अच्छा कर लें। तो ज़्यादा मेहनत करनी पड़ी और बहुत मज़ा आया। एंड आई थिंक जैसे इतना अच्छा पोस्टर मैंने कभी नहीं देखा इतने सारे एक्सपीरियंस एक्टर के साथ, तो मैं बहुत खुश हूँ इस टीम का हिस्सा बनने के लिए। और बॉर्डर पे दरबार साहब भी अच्छे कैसा रहे? बिल्कुल बिल्कुल, अमृतसर में इधर वाघा बॉर्डर गए कल हम 26 जनवरी के दिन पे, ऑल थैंक्स टू द BSF, हमारी फर्स्ट लाइन ऑफ कंट्रोल, लाइन ऑफ डिफेंस। और जो मैंने ऐसा जुनून, ऐसा जोश कभी नहीं देखा है, वो भी किसी बॉर्डर पे, आई थिंक दुनिया में ऐसा और कहीं भी नहीं होता है। और बहुत प्राउड फीलिंग हुई कि जिस तरह जब लोग हिंदुस्तान के नारे लगाते हैं या जब हम BSF के जवानों को देखते हैं मार्च करते हुए, तो हमें बॉर्डर देखने का भी मौका मिला। एंड बहुत बहुत मेहनत का काम है और लॉट्स ऑफ रिस्पेक्ट टू देम, जो हम आज़ादी आज इन्जॉय कर रहे हैं उनकी बदौलत है। और फिर आज सुबह मैं गोल्डन टेम्पल गया, वहाँ पे हमने दर्शन किए, वहाँ पे भी बहुत ही अच्छी फीलिंग आई। और ज़रूर वापस आऊँगा मैं फिर से अय्यारी की रिलीज़ के बाद। अभी पंजाबी में एक बार दर्शक से बोल दीजिए, रिलीजिंग टाइम बता दीजिए। रिलीजिंग जी ठीक है। अच्छा अच्छा, पंजाबी में बोल दो। पंजाबी में की बोला मैं, फिल्म रिलीज हो रही है ना, फिल्म सडी पिक्चर अय्यारी रिलीज हो रही है 9 फरवरी को। प्लीज जाके सारे जाके जरूर देखिए। ठीक है, सत्य।